एक बार जंगल में एक चतुर तोता अकेले रहता था। एक दिन एक शरारती बंदर झूलता हुआ आया और तोते की डाल हिला दी। तोता गुस्से में बोला, क्यों परेशान कर रहा है? बंदर बोला, माफ कर दो दोस्त, अकेलापन काट रहा था। दोनों को अकेलेपन का एहसास था। फिर क्या? दोनों ने साथ खेलना शुरू किया। तोता अक्ल लगाता और बंदर करतब दिखाता। धीरे धीरे वे जंगल के सबसे अच्छे दोस्त बन गए। अब जंगल में जब भी कोई परेशानी आती, तोता और बंदर